68 हजार में जो है 100 सामान, और 100 सामान जो रहेंगे सारे बड़े बड़े आइटम रहेंगे। और देखिए एक सबसे अच्छी बात ये है, देखिए मेरी वीडियो को जो भी लाइक और फॉलो और शेयर कर खाता है तो एक जो है वॉशिंग मशीन बिल्कुल फ्री दूंगा, वॉशिंग मशीन बिल्कुल फ्री दूंगा। और मात्र 68 हजार में जो है 100 सामान है। और देखिए 100 सामान ऐसे रहेंगे जैसे आपका एक भगोना रहेगा, ये 5 भगोने आ जाएंगे, गैस की टंकी आ जाएगी, इस तरह से बाथरूम सेट आ जाएगा, डबल बेड आ जाएगा, इस तरह से फ्रिज आ जाएगा, इस तरह से कूलर आ जाएगा, अलमीर आ जाएगी, ड्रेसिंग आ जाएगी, सोफा सेट आ जाएगा। इस तरह से टोटल जो आइटम होंगे ये होंगे। और देखिए जो भी हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करता है और फॉलो करता है तो एक जो है वॉशिंग मशीन बिल्कुल फ्री, और 200 किलोमीटर का किराया बिल्कुल फ्री। मेरा एड्रेस है लालपुर कला, सनगर रोड, प्रधान धर्मकाटा, ठीक उत्तर प्रदेश, जिला रामपुर।